हेलो फ्रेंड्स, हाय। आप कैसे हैं? आप देख रहे हैं हमारा चैनल जिसका नाम है क्रिएटिव हेल्थ। और फ्रेंड्स, आज जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो एचआरवी है। एंड ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है जिसे हीट रिकवरी यूनिट कहते हैं। और एक मिनट, और हीट रिकवरी यूनिट भी कहते हैं इसको, व्हीकल भी कहते हैं, एचआरवी कहते हैं इसको। और ये काम कैसे करता है और इसके लिए कहाँ पे यूज़ होता है बेसिकली, ये सारे बारे में जानेंगे। इससे पहले कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मुझे समझ में नहीं आता, 72% अननोन पर्सन जो अनसब्सक्राइबर मेरी वीडियोस को देखते हैं। और अगर आप देखते हैं और आपको लगता है कि मतलब मैं गलत पढ़ा रहा हूँ या सही नहीं पढ़ा रहा हूँ या मेरी वीडियो में इंटरेस्ट नहीं है, तो प्लीज़ कम से कम आप कमेंट करके जाइए यहाँ पे, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि मुझे इम्प्रूवमेंट की ज़्यादा ज़रूरत है। बिकॉज़ कि एक तो व्यूज़ नहीं आते। अगर मान लो कि व्यूज़ नहीं आ रहे तो कम से कम पता तो चले कि रीज़न क्या है व्यूज़ नहीं आने के। अगर आप वीडियो देख रहे हैं, वीडियो देख के चले जा रहे हैं और बोल भी नहीं रहे हैं, अगर आप नहीं बोलेंगे कि भाई आपका कंटेंट गलत है, सॉरी थोड़ा प्यास बहुत ज़ोर से लगी थी, या आप गलत पढ़ा रहे हैं, या आपका जो पढ़ाने का तरीका गलत है, या आपको नहीं आता है, तो ये सारी बात अगर आप बोलेंगे भी तो मुझे समझ में आएगा। खैर, तो आगे चलते हैं। मेरा नाम मोहम्मद आमिर इस्लाम है। मैंने बीटेक किया है जामिया मिल्लिया इस्लामिया से। मुझे 4 साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है। रेडिएंट कूलिंग एंड हीटिंग में एक बुक लिखी है मैंने। तो चलिए आज हीट रिकवरी व्हीकल के बारे में पढ़ते हैं। तो थोड़ा सा ये शॉर्ट नोट्स है इसके बारे में जानने के लिए कि हीट रिकवरी व्हीकल होता क्या है। तो ये होता है एक मैकेनिकल वेंटिलेशन एंड रिकवरी सिस्टम है। इसको मैकेनिकल वेंटिलेशंस में यूज़ करते हैं। एक्चुअली में किस तरह से यूज़ करते हैं ये भी जानना ज़रूरी है। इसे हीट रिकवरी वेंटिलेशन सिस्टम और बिटवीन द 2 सोर्स ऑफ डिफरेंट टेम्परेचर, इसको डिफरेंट टेम्परेचर में यूज़ करते हैं। इसका मेथड होता है रिड्यूस हीटिंग एंड कूलिंग डिमांड्स ऑफ द बिल्डिंग बाय रिकवरी, रेसिडुअल हीट इज एग्जॉस्ट एंड फ्रेश एयर इंट्रोड्यूस। ये सारी कुछ आपको लिखा हुआ है जो वो मैं हर कुछ बता दूंगा। फ्रेश एयर इंटर कंडीशंस परफॉर्म द मॉइस्चर ट्रीटमेंट एंड रिकवरी कंसिस्ट ऑफ द यूनिट एग्जॉस्ट बॉयलर बिल्डिंग। तो एक बार आप इसे देख लीजिएगा। हीट रिकवरी सिस्टम टिपिकली रिकवर 60 to 90% ऑफ हीट इज एग्जॉस्ट हैज सिग्निफिकेंटली इम्प्रूव द एनर्जी एफिशिएंसी ऑफ द बिल्डिंग। तो ये पूरी चीज़ें आप देख लीजिए एक बार। और अब मैं आपको समझाने वाला हूँ कि ये सारा काम कैसे करता है। थोड़ा सा इस स्लाइड से मैं समझाना चाहता हूँ। मान लीजिए कि ये कोई ऐसी जगह है जहाँ पे खाना बन रहा हो, मतलब किचन हो, ठीक है, या किचन नहीं तो इसमें जो स्टाइलिश है किचन नहीं तो ये एक ऐसी जगह हो, पब्लिक प्लेस हो, बहुत ज़्यादा पब्लिक प्लेस हो जहाँ पे लोग ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं। पता नहीं स्टाइलिश चलाना तो अजीब सी आवाज़ आ रही है इसमें से, तो पता नहीं क्यों हल्का दे रहा हूँ। तो जहाँ पे मैक्सिमम नंबर ऑफ पब्लिक है। अच्छा, अब होता क्या है, ऑरिजिन्स कहाँ से हुई इसके बारे में बताना चाहता हूँ। ऑरिजिन इसकी हीट रिकवरी की कहाँ से होती है। हीट रिकवरी की इसकी ऑरिजिन होती है जब हमने एचवेक सिस्टम हमने लगा दिया। अब हमने यहाँ से फ्रेश एयर डाल रहे हैं, यहाँ से एग्जॉस्ट निकाल रहे हैं। तो अचानक से क्या हुआ कि फ्रेश एयर का जो सिस्टम था थोड़ा सा वो हमें पता था कि हम पहले तो हमने क्या हुआ कि थोड़ा सा मैं इसका यहीं पे मैं आपको इसके बारे में बताना चाह रहा हूँ कि इसकी पूरी बेसिक कहाँ से शुरू हुआ। तो जैसे ये बिल्डिंग है और हमने किचन लगाया, पहले तो हमने इसमें एचवीएसी सिस्टम इंस्टॉल कर दिया। एचवीएसी सिस्टम इंस्टॉल करने के बाद हमारे पास एक नई प्रॉब्लम आई। प्रॉब्लम क्या आई यहाँ पे कि जो इसका ऑर्डर था, ऑर्डर का मतलब बदबू होता है। इसका जो बदबू और स्मेल वगैरह जो यहाँ पे पब्लिक यूज़ कर रही थी वो बाहर नहीं निकल पा रहा था। तो हमने एक नया सिस्टम इंस्टॉल किया जिससे हम फ्रेश एयर इंटर करें इसके अंदर, ठीक है। तो हमने फ्रेश एयर का इजाद किया।
फिर हमें एक चीज़ और प्रॉब्लम आई। क्या प्रॉब्लम आई? किस तरह से देखिए हीट रिकवरी व्हीकल की डिस्कवरी होती है, ये मुझे नहीं लगता कि इतना बेसिक्स में आपको समझा रहा हूँ, फिर भी आप पता नहीं मैं ओरिजिन से कौन सा मशीन्स की कब ओरिजिन हुई और कैसे ओरिजिन हुई ये भी मैं बताऊंगा आपको। अभी तो ये शुरुआत है जिसमें मैं बताना चाह रहा हूँ कि थोड़ा सा मैंने HVAC का बेसिक कॉन्सेप्ट कंप्लीट कर दिया है, तो यहाँ से मैं सोच रहा हूँ कि थोड़ा लेवल ऊपर कर दूँ। तो यहाँ से हमने क्या किया कि इसके अंदर फ्रेश एयर डाला, तो अब क्या हुआ, फ्रेश एयर से हमारा बदबू ऑर्डर तो मुझे ऐसा लगा कि हाँ ठीक है, अब थोड़ा सब सही चलने लगा है। यहाँ पे कूलिंग भी हो रही थी इस प्लेस में और यहाँ पे फ्रेश एयर भी आ रहा था, तो स्मेल का जो प्रॉब्लम था वो घट गया था। अचानक से क्या हुआ कि हमारे पास टनेज की लोड बढ़ गया, टनेज का लोड इंक्रीज हो गया। अब ये बहुत बड़ी प्रॉब्लम आ गई। क्यों? क्योंकि फ्रेश एयर जो बाहर से आ रहा था उसका टेम्परेचर मान लो 30 से ऊपर था, और जो हमने यहाँ पे कूलिंग कर रखी है वो 24 कर रखी है। अब यहाँ पे हमने 24 कर रखी है, यहाँ पे 30 के ऊपर हमारा फ्रेश एयर इंटर कर रहा है। तो इसमें प्रॉब्लम आने लगा, ये प्रॉब्लम आने लगा कि इसका टनेज, इस पे जो लोड है ना वो इंक्रीज कर गया। अब हमें ये चीज़ बड़ा प्रॉब्लम हुआ कि अब हम क्या करें, इस चीज़ को रिकवरी कैसे करें, क्योंकि अब तो ज़्यादा से ज़्यादा हमें प्रॉब्लम आ रही है। तो यहाँ पे इजाद होता है हमारा हीट रिकवरी व्हीकल का। तो आपको ये समझ में आया कि हीट रिकवरी व्हीकल हम लगाते क्यों HVAC में, आखिर ज़रूरत क्या है हमारी इस चीज़ की। तो यहाँ पे इजाद होता है हमारा हीट रिकवरी व्हीकल का। अब ये व्हीकल का काम क्या है ये चीज़ मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ। ये मेरा चैनल का नाम है क्रिएटिव हेल्प, जो शायद वीडियो तो 75 और 60 लोग ही देखेंगे, फिर भी कोई बात नहीं, उम्मीद पे दुनिया कायम है, तो मैं तो वीडियोस बनाता ही रहूँगा। अब यहाँ पे इजाद हुआ हीट रिकवरी व्हीकल का। रीज़न क्योंकि हमारी जो हीट थी ना वो लॉस हो रही थी। हमें फ्रेश एयर तो मिल रहा था, हमारी बदबू तो जा रही थी, लेकिन यहाँ पे हमारी हीट लॉस हो रही थी, मतलब हमारा टेम्परेचर बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा। तो हमने क्या किया, हमने यहाँ से एक बॉक्स बनाया और उसमें एक एक्सचेंजर बनाया, मैं बताऊँगा। और हमने क्या किया, जैसे कि फ्रेश एंड कोल्ड एयर आउटसाइड इज ड्रॉन। अब यहाँ से हमने क्या हुआ कि हमारी जो फ्रेश एयर है, और देखिए यहाँ पे किस तरह से हमने ये ग्राफ के हिसाब से बताते हैं, वार्म एयर ड्रॉन फ्रॉम द किचन एंड बाथरूम। ये रेड जो है ये हमारी ख़राब चीज़ को दिखा रहा है। तो हमने गंदे रूम से, किचन से, बाथरूम से हमने इस चीज़ को यहाँ से लाया। अब क्या किया कि इसे हमें ऐसे भेजना है, ठीक है, इसे बाहर फेंकना है, एग्जॉस्ट आउटसाइड। अब फ्रेश एयर जो है, फ्रेश एयर हमें फ्रेश हीटेड एयर सेंड टू द बाथरूम एंड लिविंग रूम। तो हमने यहाँ से तो फ्रेश एयर लाया, ठीक है, इसका टेम्परेचर ज़्यादा था। अब यहाँ से हमने फ्रेश एयर लाने के बाद, और यहाँ से हमारी गंदी एयर जा रही है, तो ये गंदी एयर और फ्रेश एयर यहाँ मिलती है। यहाँ पे मेन रीज़न होता है हमारा कि सिर्फ हीट एक्सचेंज कर लें, क्योंकि इसका टेम्परेचर कम है, इसका टेम्परेचर हमारा लो है और इसका टेम्परेचर हाई है। तो यहाँ पे हमारा हीट एक्सचेंज होता है इसी एयर के अंदर, और यहाँ से फिर से इसका टेम्परेचर अब लो हो जाता है। जो फ्रेश एयर आई, इसका टेम्परेचर लो हो गया, तो लो होने के बाद 60 से लेके 90% तक हमारा हीट रिकवरी हो जाता है इससे। तो अब एक तो हमारी फ्रेश एयर आ रही है और ठंडी फ्रेश एयर आ रही है, तो हमारा लोड कम हो गया, क्योंकि हमें तो बदबू निकालना तो हमारा बदबू तो निकल ही रहा है, यहाँ से हमारा लोड कम हो गया, फिर ये अंदर आ जाती है, ये हमारी आउटसाइड चली गई। लेकिन एक चीज़ आपके अंदर सवाल उठ सकता है कि सर जी एक बात बताइए, यहाँ से फ्रेश एयर आ रही है, यहाँ से गंदी और बदबू हवा जा रही है, तो ये एक जगह मिल के फिर बदबू यहाँ नहीं भेजेगी? तो इसका जवाब मैं आपको दे रहा हूँ, ये चीज़ भी आपको ज़रूरी है। तो ये चीज़ कैसे होता है ये बताता हूँ यहाँ पे। अब इनसाइड ऑफ रिकवरी व्हीकल्स के अंदर क्या होता है ये बता रहा हूँ। ये प्लेट होती है, ये इसके अंदर प्लेट होती है। मैं 4 प्लेट लेके बताता हूँ आपको। अब इसका डिज़ाइन ऐसे होता है, सपोज़ कि ये हमारे 2 ओपनिंग है, यहाँ से मेरी गंदी हवा आ रही है, तो ये
प्लेट की ऐसी डिज़ाइन होती है, देखो ये हमारी गंदी हवा, सॉरी ये मैं इस चीज़ को यहाँ से, इसकी ओपनिंग यहाँ गई, फिर हमारी इसकी ओपनिंग यहाँ गई, और यहाँ से मान लो कि हमारी गंदी हवा आई और इस प्लेट के बीच से जा रही है, देखो इस प्लेट के बीच से जा रही है, और यहाँ पे हमारा ओपनिंग है रिसीवर का। ये हमारा मान लो कि रिसीवर का यहाँ पे है, तो यहाँ से रिसीव करके इसमें जा रही है। तो बेसिकली मुझे यही बताना है, यहीं पे यहाँ से रिसीव करने के बाद यहाँ जा रही है, इसमें जा रही है। तो यहाँ से गंदी हवा गई इस प्लेट से, अब इसमें सिर्फ प्लेट में जा रही है, अंदर अंदर यहाँ से होते हुए यहाँ जा रही है। और अब हमारी क्या हो रही है, उधर से जो हमारी है फ्रेश एयर जो ग्रीन है ये यहाँ आ रही है, इससे आ रही है, इससे होते हुए इससे फ्रेश एयर आ रही है, और इस प्लेट से होते हुए फिर यहाँ पे हमारा ग्रीन जो है इससे रिसीव होते हुए ये इनसाइड किचन जा रही है, ये किचन से आ रही है, ये किचन में जा रही है। तो ये ग्रीन हवा जो हमारी यहाँ से अंदर जा रही है। तो सिर्फ प्लेट में, तो बदबू तो हमारा कहीं पे एक्सचेंज हुआ नहीं, सिर्फ हीट एक्सचेंज हो रहा है, यहाँ से हीट गई ऊपर, हीट गई नीचे। तो ये है पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट अंदर का। और इसके भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं, वो मैं बताता हूँ आपको। तो ये इनसाइड का है, थोड़ा सा देखिए प्लेट सिस्टम दिखा रहा हूँ, ये देखिए प्लेट सिस्टम दिखा रहा है ना आपको, ये थोड़ा रेड लेता हूँ, ये प्लेट सिस्टम, ये प्लेट सिस्टम। तो हीट रिकवरी यूनिट भी कहते हैं, हीट रिकवरी वैक्यूल भी कहते हैं। वैक्यूल इसलिए कहते हैं कि कभी कभी क्या होता है, इसमें बहुत सारे टाइप्स आते हैं, तो घूमने लगता है, घूमना भी है, तो घूमने से ज़्यादा हीट। तो यहाँ पे वही चीज़ें, फ्रेश एयर फ्रॉम द आउटसाइड आ रही है, और ये हमारे किचन की बाथरूम से आ रही है, ये एयर एग्जॉस्ट आउटसाइड है, वार्म एयर। तो ये पूरा वही मैकेनिज्म है जो सेम मैंने इसमें समझाया आपको। ये सिर्फ इसलिए दिखाया कि यहाँ पे देखिए प्लेट लगी है, तो आपको समझ में आ गया। अब इसके क्या होते हैं, टाइप्स भी होते हैं। अब टाइप्स का मकसद क्या है हमारा, अब टाइप्स आए कहाँ से, मतलब मेरा तो काम हो गया था। तो इसमें क्या हुआ कि हमने अब ज़्यादा से ज़्यादा, एक तो हमारी नीड कहाँ पे क्या है, ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट करने के लिए हमने इसके बहुत सारे टाइप्स बनाए, जिसमें से एक हमारा टाइप से रोटरी, थर्मल, ये थर्मल है, व्हील। इसमें ना पता नहीं लिखने से ना एक अजीब सी आवाज़ आ रही है, और सही से लिखा भी नहीं रहा है, प्रॉब्लम भी हो रहा है। एक आता है फिक्स प्लेट हीट एक्सचेंजर। देखिए यहाँ पे एक्सचेंज ही होता है ना ये, तो इसे एक्सचेंज ही कह सकते हैं, ये भी हीट एक्सचेंज ही है। एक होता है हीट पाइप, इसमें पाइप्स के थ्रू हम लोग, बेसिक कॉन्सेप्ट जो मैंने आपको बताया ना वही है, और इसके अलावा कुछ भी नहीं है। अब इसको अलग अलग टाइप से हम किस तरह से कर सकते हैं, रन अराउंड भी एक आता है। मुझे नहीं लगता है कि मुझे ये सब चीज़ों के बारे में भी थोड़ा डिटेल में बताऊंगा। फेज चेंज भी होता है, फेज चेंज मटेरियल, तो ये सब है इसके अंदर। तो मुझे नहीं लगता कि इतना अभी इम्पॉर्टेंट है। और ज़रूर अगर आप मेरे चैनल पे, अगर आपको ये पूरा वीडियो समझ में आया कि हीट रिकवरी वैक्यूल है क्या, कैसे काम करता है, तो प्लीज़ मेरे वीडियोस को शेयर कर दीजिएगा लोगों से। अगर नहीं समझ में आया, कोई भी प्रॉब्लम होती है, तो आप मेरे कमेंट करके बताइए कि सर आपकी जो आपने समझाया ना वो एकदम नहीं समझ में आया। और आपको ये भी लिख सकते हो कि आपको नहीं आता है, या कुछ भी लिख सकते हो, लेकिन कमेंट करके बताओ कि रीज़न क्या है, क्यों नहीं शेयर हो रहे हैं, क्यों नहीं लोग लाइक करते मेरे वीडियोस को। तो मुझे पता होना चाहिए, अगर मुझे नहीं पता होगा तो मैं अपने आप को इम्प्रूव कैसे करूँगा। रीज़न बस एक ही है। तो प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आप मेरे सब्सक्राइबर हैं तो प्लीज़ लोगों को जोड़ दीजिए मेरे चैनल से, कि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख पाएँ। और तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। टेक केयर, बाय बाय, हैव ए नाइस डे।